हेलो दोस्तों, बालाजी इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी को फिर से एक बार स्वागत। मेरे पास एक एलईडी टीवी आया है। ये कोई टेक्नीशियन भाई ने देखा था। इसको देखने के बाद वो मदरबोर्ड के साथ कुछ छेड़खानी किया है, तो मैंने टीवी को ओपन करके दिखा रहा हूँ आपको। ओपन पहले से कर लिया है, देख सकते हो। खोल खाल के रख दिया, ऐसे मेरे पास आया ये टीवी। ये मदरबोर्ड के साथ ये आईसी उठाया, मैं उसके बाद चेक किया था। ये मदरबोर्ड में कोई काम नहीं होगा। और ये मदरबोर्ड का मॉडल नंबर है T.R83.03C। यह है इनका मदरबोर्ड। मैं अभी एक मदरबोर्ड इंस्टॉल करूँगा इसमें, नया वाला। आप देख सकते हो, ये जाना पहचाना मदरबोर्ड है U11.2। बहुत अच्छा मदरबोर्ड है। और इसका सामान क्या क्या दिया है इसका अंदर, वो भी दिखा देता हूँ आप सभी दोस्तों को। रिमोट, यह है इसका सेंसर, पैनल की केबल, ये है मदरबोर्ड। आप मदरबोर्ड देख सकते हैं, एकदम फ्रेश मदरबोर्ड। कंपनी ने बहुत अच्छी तरीके से बनाया है इसको। कोई ऐसा ये नहीं है, पूरा फ्रेश। आप देख सकते हो मदरबोर्ड, ये मदरबोर्ड है। आप मॉडल नंबर भी देख सकते हो, ये डब्बा में है मॉडल नंबर। देख सकते हो दोस्तों, बहुत बेहतरीन बोर्ड है ये। यह है इसका मॉडल नंबर। बहुत अच्छा मदरबोर्ड। इसको मैं अभी इस टीवी में डालूंगा। ये टीवी आपका 24 इंची वाला है। इसका कंपनी के कोई नाम नहीं है भाई, आप देख सकते हो सामने कोई लोगो, कोई नाम नहीं है। ये लोकल है, लोकल ब्रांड का है। चलो इसको निकालता हूँ, फिर डालने क्या ये कर रहा हूँ। ये मदरबोर्ड का प्रोसेसर ख़राब है। मैं जब चेक किया था अच्छी तरीके से, तो वीडियो लंबा होने के कारण मैं पूरा नहीं दिखाया, काट करके मैं पहले से ओपन कर लिया था। प्रोसेसर के साथ छेड़खानी कर दिया। पहले इसको देखना चाहिए था कहाँ फॉल्ट है क्या नहीं। ऐसे इसका मेरे ख्याल से फॉल्ट था 3.3 वोल्ट का। यहाँ से जो निकल रहा था, यह थोड़ा डिस्टर्ब था। तो मैंने देखा जब ये 3.3 वोल्ट चालू कर दिया, तो ये बहुत गर्म हो रहा है। बहुत, हाथ रखने के साथ साथ जल जाएगा हाथ, इतना गर्म हो रहा था। तो मैं निर्णय लिया लास्ट तक कि इसको मदरबोर्ड ही चेंज करना पड़ेगा। प्रोसेसर में 3.3 वोल्ट टोटल वोल्ट जा रहा था, 1.8 वोल्ट भी बन रहा था सीपीयू में, फिर भी गर्म हो रहा था। तो मैंने सोचा इसको चेंज ही कर देता हूँ। और ये बोर्ड देखिए, ये हल्का टाइप का लग रहा है कि दूसरा बंदा ने ट्राई तो किया लेकिन हो नहीं पाया। चलिए इसको मैं डालता हूँ। सबसे पहले चालू करने का प्रेस कर रहा हूँ इसको। अब देख सकते हो पैनल का जो की इसको डाल रहा हूँ। उसके बाद सेंसर एलईडी, उसके बाद पैनल की डाल दिया। उसके बाद LVDS केबल। सबसे पहले देखना है कि ये जो हमारा पैनल है, ये कितना वोल्ट के साथ वर्क करता है। ये 5 वोल्ट है, आपको देखने से पता चल जाएगा 5 वोल्ट पैनल है। पैनल का डाटा शीट निकलने से भी हो जाएगा। मेरे को जब इसको मिला, ये जो जॉइनिंग था इसका, ये बोर्ड में जो जॉइनिंग था, ये जम्पर 5 वोल्ट के साथ कनेक्ट था। तो मैं इसी हिसाब से मैं इसको लगाऊंगा। ये 5 वोल्ट का ही पैनल है। मैं भी एक बार ट्राई करके देख लिया, वो 5 वोल्ट का ही है ये। और ये जो रेड वाला जो वायर है, आप देख रहे हैं रेड वाला जो वायर है, ये तीर का निशान दिखाई दे रहा है छोटा सा।
आप देख सकते हो। ये निशान सीधा ऐसे लगाना है। एक दोस्तों ने मेरे को कमेंट करके बताया था, मैं देखा नहीं, लगा दिया। 12 वोल्ट का 5 वोल्ट का पैनल था, 12 वोल्ट के साथ अटैच था जम्पर, तो पूरा पैनल ही ख़राब हो गया। ऐसा भूल कभी भी नहीं करना है। सबसे पहले देखना है बोर्ड कौन सा है और पैनल कौन सा है, पैनल का साथ अटैच कौन सा है और बोर्ड के साथ अटैच कौन सा है, दोनों को देख के ही काम करना चाहिए मेरे हिसाब से। अभी मैं इसका पावर लगा रहा हूँ। पावर सेम ही है, कोई चेंज करना नहीं पड़ा मेरे को। अभी देखता हूँ टीवी को क्या है। मैंने इसका जो बैकलाइट है अंदर में एक ही ठो लगाया हूँ, 2 नहीं डाला, बाद में डालूँगा। दोस्तों फिटिंग करने के बाद अब देख रहा है कि इसका रेजोल्यूशन सेट नहीं है, तो ये जो मदरबोर्ड है, मैं रिमोट में सेल डाल ले रहा हूँ। ये जो मदरबोर्ड है, इस मदरबोर्ड का रेजोल्यूशन होगा आपका, मैं रेजोल्यूशन दिखा रहा हूँ कैसे सेट होता है। इसमें इनपुट 0 3 4 5 1 से स्टार्ट है इसका, तो मैं ट्राई कर रहा हूँ इसका रेजोल्यूशन सेटिंग। मैंने इनपुट दबाया 0 3 4 5 2, ये देखिए सेट ऑन होके ऑफ होके फिर ऑन हुआ, सेटिंग नहीं हुआ। फिर दबा रहा हो, इनपुट 0 3 4 5 6, फिर टीवी ऑफ होके ऑन हुआ। 6 में काम होता है कि नहीं, 6 में इसका परफेक्ट वीडियो बन गया है, कोई डिस्टर्ब नहीं है। आप देख सकते हो इसमें 6 में ये थोड़ा बैकलाइट के कारण लाइट नहीं दिखाई दे रहा है। बैकलाइट कलेक्शन को मैं जोड़ लेता हूँ एक बार। अब देख सकते हो बैकलाइट कलेक्शन जोड़ने के बाद क्लियर हो गया। इसमें कोई मिरर का कोई फॉल्ट नहीं आया। अगर देखता हूँ आगे जाके। चलिए दोस्तों, मैं टीवी को फटाफट बंद कर लेता हूँ। टीवी को जल्दी से जल्दी बंद करके मैं फिटिंग कर लेता हूँ मदरबोर्ड को। उसके बाद क्या होता है क्या नहीं। डिस्प्ले साइड में रख के काम करना पड़ेगा, क्योंकि मदरबोर्ड से अटैच है अभी भी। मैं पूरा निकल के पहले मदरबोर्ड को सेटिंग कर लेता हूँ। टेस्ट तो हो गया, डिस्प्ले साइड में रख दिया, और इसका जो मदरबोर्ड है इसको फिटिंग करना है अभी। ये इसको काट के बनाना पड़ेगा, इसमें थोड़ा अलग है। इसमें ट्यूनर नहीं है, इसमें ट्यूनर है, यही थोड़ा अलग है, तो इसे काटिंग करना पड़ेगा इस साइड से। दोस्तों इसमें ट्यूनर का कोई आईसी लगा नहीं है, तो मैंने क्या करूँगा, ये ट्यूनर को जो फ्रेम बना हुआ है इसको ही पूरा निकाल दूँगा अभी, तो मेरे को कुछ काटिंग वाटिंग नहीं करना पड़ेगा। अगर ट्यूनर का आईसी वगैरह लगा होता तो एक बार सोचता कि कोई जगह काटिंग करके डाल देता हूँ। ट्यूनर का आईसी नहीं है, तो ये ट्यूनर का फ्रेम रख के क्या मतलब है मेरा, तो फ्रेम ही निकाल दूँगा। मैं इसमें पेस्ट लगा के अच्छी तरीके से इसको निकलना पड़ेगा अभी।
थोड़ा टाइम लगेगा, हार्ड है ये। दोस्तों आप देख सकते हो एकदम क्लीन करके उठा दिए इसको, ट्यूनर का जो बेस था। तो और मेरे चैनल का नाम है बालाजी इलेक्ट्रॉनिक्स। आपको अगर अच्छा लगे तो बेल आइकन ऑल करके रखना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, दोस्तों को साथ शेयर करना ना भूले, और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करके रखना, जो जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो आप सभी को पास पहुँचेगा। और मैं इसको पूरा फिटिंग दिखा रहा हूँ अभी देखिए इसका फिटिंग। नट बोल्ट लगाना है, नट को कसने से हो जाएगा। आप देख सकते हो मदरबोर्ड फिट हो गया। इसको वायरिंग सीधा यहाँ लगेगा, लगा दिया। इसका की डाल रहा हूँ, इसकी के साथ बाद में फिटिंग करूँगा, पहले टीवी देख लेता हूँ। इसका बैकलाइट कनेक्शन लगा रहा हूँ, पहले बैकलाइट कनेक्शन डाल दिया। उसके बाद एलवीडीएस केबल भी डाल दिया। स्पीकर साथ में भी डाल दे रहा हूँ। अभी मैं इसको लाइट दे रहा हूँ, लाइट आ गया। स्टैंड बाय से रिलीज कर रहा हूँ। टीवी ऑन हो गया। फुल्ली ओके है, कोई डिस्टर्ब नहीं है इसमें टीवी में। और मेरे चैनल को आखिरी तक देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।